भैया वो बहुत रात हो गई है और मेरी एक्टिवा खराब हो गई है, क्या आप मेरी हेल्प कर सकते हैं? आइए। लो, हो गई। भैया वो मुझे प्यास भी लगी है, एक गिलास पानी मिलेगा? हाँ, लाता हूँ। तुम और कुछ चाहिए? हाँ। क्या? तुम्हारा खून। खून? क्या मतलब है तुम्हारा? तू तो मर गया था ना? बेबी रात बहुत हो गई है, संभल कर जाना। भाई वो देख, आज तो मुर्गा आ रहा है सामने से। चल इसको लूटते हैं। भाई साहब, हमारी गाड़ी खराब हो गई है, आप थोड़ी मदद कर दोगे? ठीक है। ये क्या कर रहे हो तुम? छोड़ो मुझे। तेरे पास जो भी है निकाल। तूने मुझे मारा। ये क्या किया तूने? वो तो मर गया।